नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको एक होम्योपैथिक मेडिसिन स्ट्रिक्टा पल्मोनेरिया के बारे में जानकारी दूंगा। तो मैं डॉक्टर विक्रम, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, स्ट्रिक्टा प्लांट किंगडम की मेडिसिन है और इसको कॉमनली यूरोपियन कंट्रीज़ में लंग वोट के नाम से जानते हैं। दोस्तों, मैं यहाँ पर एक पिक्चर लगाता हूँ स्ट्रिक्टा का, तो आप देख लीजिए। इसके जो पत्ते आप देख पा रहे हैं, इसका डाइसेक्शन मैंने लगाया है पिक्चर, तो लगभग हमारे ये फेफड़ों से मिलते हैं। अगर हम फेफड़े का डाइसेक्शन करते हैं तो लगभग ऐसा ही स्ट्रक्चर आपको फेफड़े में देखने को मिलेगा और इसी कारण ये लंग वोट के नाम से जाना जाता है। लंग्स में बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव मेडिसिन है दोस्तों। तो दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं स्ट्रिक्टा हमारे शरीर में असर कहाँ करती है और क्या असर करती है। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा इसके साइन एंड सिम्टम्स, मतलब लक्षण, स्ट्रिक्टा के क्या क्या लक्षण होते हैं। अगर आपको कौन कौन से लक्षण होंगे तो आपको स्ट्रिक्टा लेना चाहिए दोस्तों। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि किन किन बीमारी में स्ट्रिक्टा आपको लेना चाहिए और क्या डोजेज होंगे, साथ ही साथ मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं कि स्ट्रिक्टा हमारे शरीर में असर कहाँ करती है। जैसे कि मैंने इस वीडियो में पहले ही बताया कि स्ट्रिक्टा का जो कॉमन नेम है वो लंग वोड है। लंग्स का मतलब होता है फेफड़े, और स्ट्रिक्टा बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव मेडिसिन है हमारे फेफड़े में। अगर हमारे फेफड़े में कफ बन जाता है, हमें खांसी होती है और बहुत ज़्यादा कफ हमारे फेफड़े में भर जाता है, हमारे नाक में बहुत ज़्यादा कफ भर जाता है, तो स्ट्रिक्टा इसके लिए बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव मेडिसिन है दोस्तों स्ट्रिक्टा रूमेटॉइड अर्थराइटिस मतलब आरए में भी बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। अगर आपको बात हो जाता है, बात रोग है, तो बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है स्ट्रिक्टा मेडिसिन दोस्तों ये थे इसके एक्शन। अब चलते हैं इसके साइन एंड सिम्टम्स मतलब लक्षण की तरफ। दोस्तों, सबसे पहले हम मानसिक लक्षण की तरफ चलते हैं कि पेशेंट को, अगर आप स्ट्रिक्टा के पेशेंट को देखेंगे तो उसको ऐसा लगेगा, उससे अगर आप बात करेंगे तो उसको ऐसा लगेगा कि वो हवा में उड़ रहा है। जब उसको सर्दी खांसी बुखार ये सब चीज़ें होती हैं तो उसको ऐसा महसूस होगा कि वो हवा में उड़ रहा है, मतलब उसको बहुत ज़्यादा वीक हो जाएगा, जिसके कारण उसको अपना शरीर महसूस नहीं होगा और ये फील होगा कि वो हवा में उड़ रहा है। और दोस्तों, स्ट्रिक्टा का पेशेंट अगर आपके बगल में बैठा हुआ है तो बहुत ज़्यादा बात करता है, तो आप बहुत ज़्यादा बात करेंगे, साथ में ऐसा लगेगा कि आप हवा में उड़ रहे हैं दोस्तों। अब चलते हैं सर की तरफ। तो दोस्तों, आपको सर में हैवीनेस मतलब भारीपन महसूस होगा, साथ ही साथ सर में दर्द रहेगा और सामने मतलब फ्रंटल इस एरिया में आपको सर में दर्द रहेगा। दोस्तों, अगर आपको सर्दी है या खांसी है और उसके साथ सर में दर्द रहता है तो स्ट्रिक्टा पल्मोनरिस बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव मेडिसिन है दोस्तों जैसे ही आपका डिस्चार्ज होता है, मतलब नाक बहती है या जब आप कफ़ निकालते हैं, उसी समय ये सर का दर्द होता है, या कफ़ जब बनने के समय सर का दर्द हो तो बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव मेडिसिन है स्ट्रिक्टा दोस्तों सर से चलते हैं नाक की तरफ। तो दोस्तों, आपको नाक बिल्कुल भरी हुई महसूस हो और फूली हुई, मतलब उसमें इतना ज़्यादा कफ अंदर जम जाए कि फूली हुई महसूस होने लगे और भरी हुई नाक महसूस हो, सांस लेने में दिक्कत हो, नाक बिल्कुल बंद हो जाए, तो स्ट्रिक्टा पल्मोनरिस बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव मेडिसिन है दोस्तों अगर आपको रूट ऑफ नोज़ मतलब यहाँ पर आपको ऐसा लगे कि कुछ भरा हुआ है तो बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। इस कंडीशन के बाद आपकी धीरे धीरे नाक जो है वो सूखने लगती है और पूरी नाक सूख जाती है और उसके बाद आपको ऐसा लगता है कि कुछ हमें बाहर निकलते रहना चाहिए, तो आप बार बार नाक साफ़ करने की कोशिश करते हैं लेकिन नाक से कुछ भी नहीं निकलता है, नाक पूरी तरीके से सूखी रहती है, लेकिन आपको महसूस होता है कि अंदर कुछ जमा हुआ है। अगर आपको ऐसे लक्षण होते हैं तो स्ट्रिक्टा दोस्तों बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव मेडिसिन। दोस्तों, अब चलते हैं रिस्पायरेटरी सिस्टम की तरफ से। दोस्तों, सबसे पहले हम गले से बात करते हैं। तो गले में आपको दर्द महसूस होगा और एक सूखापन महसूस होगा गले में, और ऐसा लगेगा कि कुछ अटका हुआ है। आपको गले में ऐसा लगेगा कि कुछ अटका हुआ है और आप बार बार ऐसा करेंगे गले में, तो ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। अगर आपको सूखी हुई खांसी और आवाज़ के साथ जो खांसी निकलती है, जैसे इस टाइप की अगर आपको खांसी निकलती है, खासकर रात में और खासकर जब आप सांस लेते हैं, जब आप सांस अंदर लेते हैं तो आपको खांसी बहुत ज़्यादा तेज़ होती है, सूखी हुई, और साथ ही साथ आवाज़ निकालते हुए, मतलब इस टाइप की
अगर आपको खांसी होती है तो बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव मेडिसिन है दोस्तों स्टिक्टा। और दोस्तों अगर आपको लेटते समय रात में ठंडी जब बढ़ जाती है और उसके बाद अगर आपको खांसी होती है तो स्टिक्टा बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव मेडिसिन। दोस्तों खांसते खांसते जब आप सो जाते हैं रात में और उसके बाद जब आप सुबह उठते हैं तो आपको कफ बहुत ज़्यादा निकलता है, कफ बिल्कुल जमा हुआ रहता है और सवेरे सवेरे ब्रश करते समय बहुत ज़्यादा कफ निकलता है। आपको एक पल्सेशन महसूस होगी राइट साइड में, आपको ऐसा लगेगा जैसे कफ जैसा जमा हुआ है और वो पल्सेशन आपको पेट तक महसूस होगी। इतना ज़्यादा खांसते हैं स्टिक्टा पल्मोनरिस के पेशेंट कि खांसते खांसते उनको बहुत ज़्यादा सीने में दर्द होने लगता है। तो खांसते खांसते आपके सीने में दर्द होने लगे, आपके जो पसलियां हैं वो दर्द करने लगे, तो स्टिक्टा पल्मोनरिस बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव मेडिसिन है दोस्तों ये थी स्टिक्टा पल्मोनरिस की खांसी। अब चलते हैं रूमेटाइड अर्थराइटिस के सिम्टम्स की तरफ। दोस्तों मान लीजिए कि मुझे इस उंगली में बात है, तो यहाँ पर अगर स्टिक्टा पल्मोनरिस लेनी है तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा मुझे स्वेलिंग आ जाएगी, बहुत ज़्यादा ये एरिया जो है वो सूज जाएगा और सूजने के बाद जब मैं यहाँ पर छूँगा तो मुझे एक गर्म सा भी महसूस होगा और बहुत ज़्यादा रेडनेस महसूस होगी, मतलब लालपन महसूस होगा। तो बहुत ज़्यादा लाल हो जाएगा ये एरिया, साथ ही साथ बहुत ज़्यादा सूज जाएगा और साथ ही साथ बहुत ज़्यादा गर्म होगा और बहुत ज़्यादा तेज़ मुझे पेन होगा। अगर ये लक्षण होते हैं तो स्टिक्टा बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव मेडिसिन है दोस्तों। स्टिक्टा पल्मोनरिस में आपको रूमेटाइड अर्थराइटिस के साथ ही साथ कफ की प्रॉब्लम होती है और साथ ही साथ अगर आपको अस्थमा की प्रॉब्लम होती है, मतलब तीनों बीमारी एक साथ हैं, अस्थमा भी है, कफ भी ज़्यादा है और साथ ही साथ आपको आरए फैक्टर भी पॉजिटिव है, तो स्टिक्टा पल्मोनरिस बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव मेडिसिन। तो ये थे लक्षण स्टिक्टा के। अब चलते हैं कि स्टिक्टा हमें किन किन बीमारी में लेना चाहिए और कैसे किस पोटेंसी में आपको स्टिक्टा लेना है, क्या डोजेज होते हैं स्टिक्टा के। तो दोस्तों सबसे पहले सबसे ज़्यादा इफ़ेक्टिव होती है स्टिक्टा, जो कि आपको पता चल गया है, कफ़ के लिए। अगर आपको कफ़ बनता है बहुत ज़्यादा, गले में बनता है कफ़, या आपके नाक में कफ़ बहुत ज़्यादा बनता है, या आपके सीने में बहुत ज़्यादा कफ़ है, लंग्स में बहुत ज़्यादा कफ़ है, आपके फेफड़े में बहुत ज़्यादा कफ़ है, तो स्टिक्टा बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। तो खांसी के केस में अगर आपको खांसी की प्रॉब्लम है और पूरे के पूरे लक्षण स्टिक्टा से मिलते हैं तो आप स्टिक्टा 30 पोटेंसी में यूज़ करें। 30 पोटेंसी में 2 बूंद सुबह, 2 बूंद शाम को और 2 बूंद रात में लें। तो मैं यहाँ पर पिक्चर लगा देता हूँ स्टिक्टा 30 कैसी दिखती है, आप अच्छे से देख लीजिए। और स्टिक्टा 30 को 2 बूंद सुबह सुबह ऐसे डायरेक्टली जीभ में टपका लीजिए और उसके बाद ऐसा ही दोपहर में और रात में जीभ में टपका लीजिए। बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव मेडिसिन है दोस्तों स्टिक्टा 30 पोटेंसी में। और साथ ही साथ आप इसको मदर टिंचर में भी ले सकते हैं। आपको खांसी कफ बहुत ज़्यादा है तो आपको कफ हल्का सा निकालना है, या आपको बहुत ज़्यादा सूखी खांसी आ रही है, तो स्टिक्टा आप मदर टिंचर में भी ले सकते हैं। स्टिक्टा मदर टिंचर मैं यहाँ पर पिक्चर लगा देता हूँ तो आप अच्छे से देख लीजिएगा, होम्योपैथिक शॉप में ले लीजिएगा। स्टिक्टा मदर टिंचर 20 बूंद आधे कप पानी में, आधा कप पानी लीजिए, स्टिक्टा मदर टिंचर 20 बूंद उस पानी में डालिए और एक बार पीजिए सुबह, फिर ऐसा ही दोपहर में, एक बार रात में पीजिए। बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव मेडिसिन है दोस्तों स्टिक्टा। तो अगर आपकी नाक बहुत ज़्यादा बंद हो जाती है, बहुत ज़्यादा सूखी हुई है और सांस लेने में तकलीफ़, और ये सब बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है, अभी इस समय ठंडी की प्रॉब्लम है, ठंड लगने के कारण नाक पूरी बच जाती है, सूखी रहती है, बहुत ज़्यादा कफ भरा रहता है नाक में, तो ये सब के लिए भी स्टिक्टा बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। पूरे के पूरे लक्षण मिलते हो तो आप स्टिक्टा 30 पोटेंसी में ले लीजिए। नाक के केस में सिर्फ 30 में लीजिएगा, मदर टिंचर में नहीं, तो 30 में लीजिएगा। 2 बूंद सुबह, 2 बूंद शाम को और 2 बूंद रात में, बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। तो अगर आपको सर्दी के कारण सर दर्द होता है खासकर ठंडी में, तो बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव मेडिसिन है स्टिक्टा। और स्टिक्टा को आपको 30 पोटेंसी में लेना है, 2 बूंद सुबह, 2 बूंद शाम को और 2 बूंद रात में। तो अगर आपका रूमेटाइड अर्थराइटिस पॉजिटिव है, आपको बात की प्रॉब्लम है, तो आप स्टिक्टा पल्मोनरिस ले सकते हैं। और साथ ही साथ अगर आपको सर्दी खांसी बहुत ज़्यादा होती है, एलर्जी की प्रॉब्लम है, साथ ही आरए पॉजिटिव है, तो बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है आपके लिए स्टिक्टा। और स्टिक्टा पल्मोनरिस 30 पोटेंसी में ही लेना है आपको, और 2 बूंद सुबह, 2 बूंद शाम को और 2 बूंद रात को। अगर आपको आरए फैक्टर पॉजिटिव है तो ये मेडिसिन कम से कम 6 महीने तक ज़रूर लीजिएगा। लास्ट में अस्थमा के पेशेंट के लिए भी स्टिक्टा बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव मेडिसिन होती है दोस्तों। मैं हमेशा
अपनी क्लिनिक में अस्थमा के पेशेंट्स को स्टिक्टा बार बार देता रहता हूँ। कभी अगर कफ ज़्यादा जम जाता है तो स्टिक्टा बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। स्टिक्टा 30 यूज़ कर लीजिए, 2 बूंद सुबह, 2 बूंद शाम को, 2 बूंद रात में। तो आशा करता हूँ कि आपको ये मेडिसिन अच्छी लगी हो स्टिक्टा। दोस्तों ये मेडिसिन आपको सभी होम्योपैथिक शॉप में मिल जाएगी, WSI की, SBL की या डॉक्टर रैकवैक की, ये तीनों कंपनियों में से कोई भी कंपनी की मिल जाए तो सील पैक ले लीजिएगा, 30 ml में ले लीजिए, घर पे रख लीजिएगा। बहुत ही अच्छी मेडिसिन है कफ़ के लिए। और खांसी में अगर आपको एक्यूट कफ़ है, मतलब अभी तुरंत मैं कुछ पी लिया हूँ या ठंडी में मुझे ठंड लग गई है, उसके बाद कफ़ ज़्यादा जम गया है, तो लगभग सिर्फ 2 से 3 दिन के अंदर ठीक हो जाता है स्टिक्टा लेने के बाद। दोस्तों अगर आपको क्रॉनिक कफ़ है, मतलब हमेशा आपको खांसी लगी रहती है, या 2 से 3-4 महीने 6 महीने की खांसी हो गई, पुरानी खांसी, और आपको स्टिक्टा के लक्षण मिल रहे हैं, तो स्टिक्टा को आपको लगभग 1 से 2 महीने तक लेना है और पूरी तरीके से पुरानी खांसी भी ठीक हो जाएगी। दोस्तों तो आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो के नीचे एक लाइक का बटन दिया गया है तो उसको दबाना मत भूलिएगा, और बगल में एक रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन दिया गया तो उसको भी दबा दीजिए। उसके बगल में एक बेल आइकन है तो उसको भी दबा दीजिए। मैं ऐसे ही नॉलेजेबल होम्योपैथिक रिलेटेड, डिसीज़ रिलेटेड वीडियोज़ लाता रहता हूँ, तो उसको देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ज़रूरी है, तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। दोस्तों अगर आपको किसी तरह की बीमारी है तो मेरे चैनल में जाके बीमारी के बारे में भी जान सकते हैं और उसकी होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में जान सकते हैं। दोस्तों नीचे एक कमेंट सेक्शन है तो वहाँ पर मैसेज करना मत भूलिएगा, आपको ये वीडियो कैसा लगा। आपको अगर कफ है तो उसके बारे में मैसेज ज़रूर कर दीजिएगा, मैं आपको आंसर दे दूंगा। लास्ट में इस वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा अपने फेसबुक और व्हाट्सएप अकाउंट में। दोस्तों लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहिए। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद, थैंक यू सो मच, बाय।